लो जी, लेकर आ गए पार्ट 2, मेरे साथ मजाक करेगा तू? जिसे देखकर आप बोलेंगे वेरी डेंजरस। पार्ट 1 नीचे और कमेंट बॉक्स में है। साथ में हमें सपोर्ट करने के लिए वीडियो लाइक जरूर कर दें। नंबर 4, हाथ में एयर शॉट पटाखे फोड़ने की गलती करता शख्स अचानक आयरन मैन बन गया। उसके बाद तो भाई को देखकर पूरा मोहल्ला चिल्ला उठा। नंबर 3, हाथों से पटाखे को आग लगाकर भाई ने फेंका और फिर कान बंद कर छुप गया। तभी मोहल्ले के बैट्समैन ने पटाखे को उसी के पास भेज दिया। काले दे लिबास दी शकीन कुड़ी। नंबर 2, सब कुछ करे पर ये तो बिल्कुल ना करे। नंबर 1, जा मेरे कमीने दोस्त को भस्म कर दे।